जय जगन्नाथ समस्त स्वागत कर नुआ भिडियो प्रधान आरआरबी भुवनेश्वर रेलवे रिक्रुटमेंट बोर्ड तरफ अपडेट आसी जोटा कि आप देखिपारे गोटे कि आप सिटी इंटीमेशन स्लीप आसी जोटा कि आपंकर आगु जो एग्जाम हबार अच्छी ALP CBT-ll तार अपडेट आसी जोटा कि 22 एप्रिल 2025 आसी तार भिडियो माध्यम आपको कहीदे आप CBT-1 क्लीयर होते तो CBT-2 को जावाई डेटा पलि आसा तो देखो भिडियो लास्ट पर्यटन ऑफिशियल साइट चेक करूँ नचेत वीडियो मुझे टेलीग्राम देदेवी से आप देखिपारे देखो 21 तारिख में आपंकर आसाला मॉक टेस्ट जो मैंने CBT-1 तो जानते मॉक टेस्ट में CBT-2 आसी 21/4/2025 देखीदे जो मैंने क्लीयर अच्छे लॉगिन आईडी पासवर्ड दे केमी आप एग्जाम देते से चेक करेंगे जो एग्जाम जेहतु 1 देते सिंपल तो जानते 2टा कहीं देवे से किसी जाना दरकार नहीं इंटीमेशन एंड हेल्प CBT-2 यहाँ क्लिक करापर देखो आप जो कौटी एग्जाम हम के डेट आउ कौ सेन्टर से आपको देखईदेव देखो रेजिस्ट्रेशन नंबर देवे आप अलरेडी तो जानते हैं कह पड़े कि अपडेटा ये आप जानते काले कड़े जाते कौन मन न तो वीडियो हाथ देखले आप जापर डेट ऑफ बर्थ देकी कैप्चर कोड देकी सिंपल लॉगिन करेंगे जब पासवर्ड मन नहीं फरगेट करेंगे देखो पीडीएफ दे सिटी इंटीमेशन स्लीप फॉर कैंडिडेट जोटा कि ALP विल बी एक्टिवेट 10 डे बिफोर एग्जाम डेट जो जब आप एग्जाम थी पूर्व आपंकर एक्टिवेट हो 10 दिन पूर्व से SMS ईमेल द्वारा आपको से इनफर्मेशन जनईदेव जोटा कि आप लिंक देखो जो कॉल लेटर आसो जो एडमिट कार्ड एग्जाम 4 दिन पूर्व आप एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे जब किसी प्रोब्लेम डाउट किसी रोचे अगर कौन कारण लगी तो सी नंबर देती आप सका देखो संडे मंडे रु सैटरडे सका 9 रू सन्ध्या 6टा भितर आप फोन करके बुझीपारे आके कौन सब अपडेट आसो तो ऑफिशियल साइट में विजिट करेंगे रेगुलर से कही तो जब आसी मुझे भिडियो माध्यम जनईदेवी तो पूर्व भिडियो जब भल लगे गोटे लाइक करेंगे शेयर करेंगे सब्सक्राइब करेंगे न्यू न्यू अपडेट पाई तो जातु जो मैंने पकड़े CBT-1 क्लीयर करते तो देखूँ आप कौटी कौन पड़ी से अनुसार प्रिपरेशन हूँ तो कम दिन रहा एग्जाम के हम अपडेट रोचे नेक्स्ट अपडेट देखा जय जगन्नाथ।